मैं रुक गया था उस मोड़ पर जहां से तेरी राह मेरी राह से अलग होती थी। मैं जानता था जिस दिन तेरे पीछे नहीं आता था उस दिन तू छुप छुप कर रोती थी। मैंने अगर अपनी बेंच पर नुकीली प्रकार से तेरा नाम गुदवा रखा था तो तू भी कहाँ कम थी। तूने अपनी सारी किताबों को मेरे नाम से सजा रखा था। मैं शर्मीला था, तुझे अपने दिल की बात बताने से डरा करता था। जब तुझे नाक भी पोछना नहीं आता था मैं उस जमाने से तुझ पे मरा करता था। तू लड़की थी, तू अपनी हया और बदनामी के अंजाम से अपनी बात दिल में ही दबा लेती थी। मैं जानता था कि तू भी मुझे देखते ही लाखों अरमान अपने दिल में सजा लेती थी। मगर आखिरकार मुझे ही अपनी हिम्मत दिखानी पड़ी थी। लड़का ही पहले इजहार करेगा, ये रीत मुझे भी निभानी पड़ी थी। मैं तुमसे प्यार करता हूँ, जब मैंने बोला तो तूने कितनी जोर से थप्पड़ मारा था। इतनी बात पहले नहीं कह सकते थे, कहकर तूने मेरी बिखरी हुई जुल्फों को कितने प्यार से संवारा था। लगा था उस दिन की जैसे जन्नत ने उतरकर जमीन पर हमारे लिए अलग जहान बनाया है। मैं देखता रहा था तुझे घंटों गौर से, जैसे मेरा खुदा ही तुझ में समाया है। कैसे तूने अपने घर बगावत करके मेरे साथ जिंदगी बिताने का वो फैसला लिया था। सबको छोड़कर पीछे तूने मेरी मोहब्बत पर कितना एतबार किया था। मैंने भी तेरी खुशी के लिए कहां कोई कसर छोड़ी थी। तूने भी तो मेरी आज तक कोई भी बात ना मोड़ी थी। फिर अचानक से रुसवाई क्यों आ गई तुझ में? ऐसी क्या कमी तुझे नजर आई मुझ में? मुंह मोड़ने से पहले एक बार बताया तो होता तो कितनी बेवफा निकली सच में। जिन हाथों से उठाकर गोद में लाया था तुझे अपने घर की चौखट तक, उन्हीं हाथों से आज तेरी अर्थी को कंधा कैसे दूंगा? तू तो चली गई एकदम से मुझसे मुंह मोड़कर। कभी सोचा है कि तेरे बाद मैं अकेला कैसे जीऊंगा? मगर याद रखना, तू भी मेरे बिन अकेली रह ना पाएगी। तुझे बता रहा हूं, तू फिकर ना कर, तेरे पीछे पीछे मेरी जान मैं भी आ रहा हूं। अगर आपने किसी से सच्ची मोहब्बत की है ना तो हमारा चैनल जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा।